सो लेट्स गो। सो ये स्ट्रिप एयर स्ट्रिप है जिसपे मेरी गाड़ी खड़ी हुई है। ये पीछे आप देख सकते हैं टर्मिनल, एयरपोर्ट टर्मिनल। और यहाँ पे आपको एयर स्ट्रिप और दिखेगा जो कि अभी जहाँ पे गाय बैल चरते हुए आपको दिखेगा। और आप मेरे पीछे देख सकते हैं यहाँ पे फेंसिंग का काम हो रहा है। देखा जा रहा है कि हर चीज़ में बिलासपुर की चीज़ों को काफ़ी पिछड़ा हुआ रखा गया है और रायपुर डेवलप हो रहा है। देखते हैं कि एयरपोर्ट के बारे में क्या स्थिति है बिलासपुर की। देख के तो लग रहा है कि 8-10 साल और लगेंगे इसको बनने में। जगदलपुर का जो एयरपोर्ट है काफ़ी कुछ बन चुका है। देखते हैं, अभी चुनाव आ रहे हैं, क्या होता है। ये रोड मैप पे नहीं दिखा रहा है। मैं जाऊंगा बलौदा बाज़ार होते हुए, क्योंकि बिलासपुर और रायपुर का जो रोड है, जो 4 लेन बन रहा है, उसके कारण करीबन 2-3 साल से बहुत ही बर्बाद है और बाइक से जाने के लिए तो सेफ़ है ही नहीं। मैं यूज़ करूंगा बलौदा बाज़ार। थोड़ा दूर पड़ेगा बट सेफ़र है। दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आप डायरेक्ट रायपुर बिलासपुर रूट पकड़ते हैं तो आपको 110 किलोमीटर के आसपास पड़ता है। बट आप बलौदा बाज़ार से होके जाएंगे तो आपको पड़ेगा 120-125 किलोमीटर। मैं अभी खड़ा हूँ शिवनाथ नदी के ब्रिज पे। यहाँ पे काफ़ी सारी चिड़ियाँ उड़ रही हैं। ये रोड काफ़ी ठीक ठाक है। उस रोड से इस रूट पे हैवी गाड़ियाँ नहीं चलती, थोड़ा मज़ा लेते हैं हवा का। इस रूट का एक ड्रॉबैक ये है कि आपको जगह जगह पे गाय बैल वगैरह जाते आपको दिखेंगे। आपका रास्ता रोक सकते हैं, तो कोशिश करें कि आप सुबह या शाम को ना जाएं, दोपहर के समय निकलें। बढ़िया, आपको बहुत अच्छी रोड करनी भी लगी, बट जो अभी रायपुर बिलासपुर रोड है उससे अच्छी रोड है। बिलासपुर से बलौदा बाज़ार है 50 किलोमीटर और वहाँ तक आपको इस तरह की रोड दिखेगी। और बलौदा बाज़ार से लेके रायपुर तक शानदार आपको हाईवे मिलेगा। ये इस रोड का सबसे सकरा सेगमेंट है। बलौदा बाज़ार यहाँ से 8 किलोमीटर है और रोड काफ़ी सकरा हो जाता है। वो मटकी में बैठे हो क्या? बढ़िया। ले रहे डिपरा है यहाँ पे। कितने अंदर तक जाते हो? दूर तक जाते हो कि यहीं हो जाता है पूरा? नहीं, हम तो घर से आ रहे हैं तोड़ते तोड़ते। बाजार से रायपुर 80 किलोमीटर रोड है, काफ़ी शानदार। ये नहर है जो खाली पड़ा हुआ है, इसमें काफ़ी सारे पक्षी आ रहे हैं यहाँ पे। अभी बज रहे हैं 5, मतलब है सूर्यास्त का समय आ गया है, सनसेट का। You can see the golden hour is so beautiful. अभी बज रहे हैं 6 और रायपुर है 20 किलोमीटर दूर। थोड़ा चाय पी लेते हैं। मैं रायपुर पहुंच गया हूं और पीछे है बंटी दा ढाबा, तो यहाँ पे थोड़ा चाय पी लेते हैं, तो फिर चलते हैं एयरपोर्ट। तो ये है नया रायपुर, हम लोग पहुँच गए नया रायपुर। नया रायपुर के पास पहुँच गए हम लोग।
मुझे बाइकिंग बहुत पसंद है और बहुत दिनों से मैंने बाइकिंग नहीं की थी। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. और ये रहा रायपुर का माना या फिर स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट। हम लोग अंदर भी जाके देखते हैं। तो फाइनली पहुंच गया हूं मैं एयरपोर्ट। आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये है स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट, रायपुर का एयरपोर्ट। सो एक बात मैं आपको बता दूं कि कभी भी एयरपोर्ट आए तो आपको 5 मिनट फ्री होता है टिकट जो मिलता है, उसके बाद 5 मिनट आप पिकअप एंड ड्रॉप कर सकते हैं, उसके बाद ही पैसे लगते हैं। सो यहाँ पे आपका 5 मिनट का भी पैसा लेने की कोशिश करते हैं जो फ्री है। सो आप उसके लिए अपना स्टैंड रखें, आप पैसे ना दें 5 मिनट के लिए। और अगर आप ऐसे भी घूमने आना चाहें तो आ सकते हैं, लेकिन 5 मिनट में निकल जाए। आपको टिकट पे टाइम लिखा होगा, सो 5 मिनट के पैसे नहीं लगते, ये चीज़ ध्यान रखें। सो गाइज़ मेरे साथ राइड में बने रहने के लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल मेरा। थैंक यू सो मच। सो हैव फन, कभी आइए घूमने भी यहाँ भी। सो बाय बाय।